Indian Army is a life beyond extraordinary. And to avail this extraordinary life to the fullest, we need to have a goal in front of us. A goal for which our 24 hours, our 7 days, our 365 days work for. So, the small goal is always fulfilled by the smaller plans and the smaller goals. So today in this current affairs session, I will be giving you a small plan by my side. We will be having 2 sessions on an average for current affairs from Monday to Friday. I request you all, aap in sare plan ko agar join karoge, to you can excel well in CDS 1 2021 exam. Okay? And on Saturday, we will be having live MCQ solving on all the current affairs. ठीक है? जो current affairs हमने discuss किए होंगे, वो आपको आ जाएंगे. Apart from that information, I will be having some new MCQs from new questions as well. तो आपको बहुत help मिलने वाली है. So do come prepared. We will be having live MCQ every Saturday. And I have a big audience of students at Defense Mania, have a big audience of students jisse hame bahut sare doubts pata chalte hain what students are facing right now. I myself is a defense aspirant, to mujhe bhi pata hote hain what doubts they are facing. To Defense Mania has taken this initiative ki hum Instagram pe wo sare chote chote doubt karke solve karenge. To do follow Defense Mania, aapko ye samne dikh raha hoga uski user ID. आपको वो डाउट सॉल्विंग में बहुत हेल्प मिलने वाली है. एंड यस, यू कैन ऑल्सो कनेक्ट विद अस ऑन ट्विटर विद मी शिवानी सोनी, आपको यूजर आईडी दिख रही होगी. एंड यू कैन ऑल्सो फॉलो साहिल सर ऑन इंस्टाग्राम, सेम आपको यूजर आईडी दिखाई दे रही होगी. सो यू कैन गेट कनेक्टेड विद योर ट्यूटर्स नाउ. ओके, सो दिस इज द टाइम टू बिगिन विद अ ग्रेट न्यूज, स्पेशली फॉर मी एज अ लेडी डिफेंस एस्पायरेंट. Captain Gursimran Kaur has given the charge to lead all women contingent at combat roles. Okay, so the basically news is the Indian Army for the very first time has developed or deployed women officers for internal security and combat duties near where line of control. Theek hai, there are 30 women deployed in the combat duties for the internal security, and Captain Gursimran Kaur will be leading this particular contingent. So this is actually a very good news and a big boost for women empowerment. Okay, next news. Next news is again a big ignition to women empowerment, that is Commonwealth medalist. There are two names for Deputy Directors in Sports and Youth Affairs Department of Haryana. Matlab, Babita Fugat and Kabaddi player Kavita Devi has been appointed as Deputy Directors in Sports and Youth Affairs Department of Haryana. इनको डिप्यूटी डायरेक्टर्स का अपॉइंटमेंट मिला है. आपको क्वेश्चन इस फॉर्म में भी पूछा जा सकता है कि बबीता फोगाट, विच वॉज अ न्यूज रिसेंटली, वो कौन से गेम से रिलेट करती हैं. ठीक है, फोगाट फैमिली को तो आप दंगल की वजह से जानते ही होंगे, है ना, यू कैन रिलेट. बट कविता देवी का भी क्वेश्चन आ सकता है, वो रिलेट करती हैं कबड्डी से. ठीक है, सो दिस वॉज वेरी इंपॉर्टेंट थिंग. दिस इज पर्सन एंड न्यूज. अभी आई हैव कलेक्टेड ओनली वन न्यूज इन दिस, तो आगे जितनी भी न्यूज आएंगी हम इसमें लिस्ट डाउन करते रहेंगे ताकि आगे जाके हमें कोई कंफ्यूजन ना हो. दिस इज सोनम शेरिंग लेपचा, इनकी डेथ हो गई है रिसेंटली, तो इनका फील्ड पूछा जा सकता है. ही वॉज फोक म्यूजिशियन. ठीक है, उनको पद्मश्री मिल चुका है फोक म्यूजिक में. ओके, तो सोनम शेरिंग लेपचा इज वेरी इंपॉर्टेंट. प्लेसेस इन न्यूज, इस बार हम है ना कलेक्टिव न्यूज इस तरह से देखेंगे एक साथ ताकि हमें याद रखने में कोई कंफ्यूजन ना हो. न्यूज में था अबाउट मुदुमलाई टाइगर रिजर्व. मुदुमलाई इज ऑल्सो नेशनल पार्क. तो ये इसकी लोकेशन कहाँ है, दैट इज इम्पॉर्टेंट. दिस इज नियर वेस्टर्न गार्ड्स इन द स्टेट ऑफ तमिलनाडु. देन कम्स स्कॉच गोल्ड अवार्ड. स्कॉच गोल्ड अवार्ड मिला, ये अवार्ड किया गया है टू मिनिस्ट्री ऑफ ट्राइबल अफेयर्स. ठीक है, इनकी स्कीम्स के लिए, फॉर एम्पावरमेंट ऑफ ट्राइबल्स थ्रू आईटी इनेबल्ड स्कॉलरशिप स्कीम्स के लिए. ठीक है, तो ट्राइबल
इंडस्ट्री इज़ वेरी इंपॉर्टेंट. देखो इस तरह से आई हैव सेड दिस थिंग सेवरल टाइम्स, मल्टीपल टाइम्स, बहुत सारे सोशल मीडिया पे, कि देखो ये जैसे ये करंट अफेयर्स हो गया, बट मिनिस्ट्री ऑफ ट्राइबल अफेयर्स इज इन न्यूज़, दिस वॉज अ बिग न्यूज़, तो दिस इज़ योर रिस्पॉन्सिबिलिटी कि ट्राइबल मिनिस्ट्री के बारे में सब पढ़ लो. एंड जो NCST NCSC जो बोर्ड्स बने हैं, जो कॉन्स्टिट्यूशनल बॉडीज बनी हैं, उनके बारे में जान लो. ठीक है, दिस इज़ द वे आई हैव टॉट पॉलिटी इन आर कोर्सेज, आप उसको चेकआउट कर सकते हो. ओके, सो हम यहाँ पे आगे बिगिन करते हैं. इन स्पेस, इन स्पेस स्टैंड फॉर, आपको डायरेक्ट ये क्वेश्चन पूछा जा सकता है. सी आई हैव ऑल्सो टोल्ड यू इन दी कोर्सेज कि कितने टाइप के क्वेश्चन पूछे जाते हैं CDS में. वन इज दैट वन लाइनर्स क्वेश्चन, जो डायरेक्ट क्वेश्चन आपको पूछे जाते हैं. सेकेंड इज द स्टेटमेंट काइंड ऑफ क्वेश्चन, जिसमें आपको दो से तीन स्टेटमेंट पूछे जाते हैं. देन यू हैव टू फाइंड द करेक्ट ऑप्शन, इसमें मैंने आपको अच्छे से समझा रखा है कि वॉट आर द ग्राउंड ऑफ कन्फ्यूजन, है ना, क्वेश्चन को कैसे ठीक तरह से पढ़ते हैं, कैसे सही इसको आंसर करते हैं. एंड द थर्ड टाइप ऑफ क्वेश्चन आर ईदर मैच द फॉलोइंग टाइप हो गया, है ना, मैच द फॉलोइंग टाइप, इस टाइप के क्वेश्चन आर द टाइप थ्री टाइप ऑफ क्वेश्चन. तो मैं हर टॉपिक में आपको बताते जाती हूँ कि कितने टाइप के क्वेश्चन बन रहे हैं, तो ये आपको बहुत हेल्प करने वाला है. इन स्पेस योर स्टैंड फॉर इंडियन नेशनल स्पेस प्रमोशन एंड ऑथराइजेशन सेंटर. एक ये डायरेक्ट क्वेश्चन आ सकता है कि एक्सटेंड इन स्पेस, इन स्पेस का ये फुल फॉर्म हो जाएगा. एंड इसका ऑब्जेक्टिव क्या है, दिस इज फॉर इनेबलिंग एंड रेगुलेटिंग स्पेस एक्टिविटीज एंड द यूज ऑफ इसरो फैसिलिटीज बाय प्राइवेट सेक्टर. दिस इज अब इसका बहुत सिंप्लीफाइड वे में आपको मैं ये समझा दूँ. स्पेस को स्पेस के अंदर प्राइवेट सेक्टर को इंट्रोड्यूस करने की बातें चल रही हैं, इनका प्राइवेटाइजेशन करना चाहते हैं बेसिकली इसरो का. ठीक है, तो दिस इज इनिशिएटिव ऑफ इन स्पेस. ऑल राइट, नेक्स्ट देखते हैं. नेक्स्ट इज बारखा. बारखा इज अ टर्म विच इज एसोसिएटेड विद और इट इज रिलेटेड टू, आपको इस तरह से क्वेश्चन पूछा जाएगा. तो दिस इज बेसिकली फर्स्ट एवर न्यूक्लियर रिएक्टर ऑपरेशनलाइज्ड बाय यूनाइटेड अरब एमिरेट्स. ये अबू धाबी में इसका ऑपरेशनलाइजेशन स्टार्ट होने वाला है. ठीक है, अबू धाबी में. तो बारखा इज बेसिकली न्यूक्लियर रिएक्टर, और जो बारखा का एक्चुअल मीनिंग होता है वो होता है ब्लेसिंग्स. ब्लेसिंग्स इसका एक्चुअल मतलब होता है इन द लैंग्वेज ऑफ अरेबिक. ओके, सो दिस वॉज इम्पॉर्टेंट एंड दिस इज ऑल्सो वेरी इंपॉर्टेंट. समर्थ, समर्थ इज बेसिकली फ्लिपकार्ट का इनिशिएटिव. ठीक है, फ्लिपकार्ट को टेक ओवर किया है वॉलमार्ट ने. ठीक है, यह न्यूज़ आपको पता होनी चाहिए, ये कुछ टाइम पहले न्यूज़ में बहुत हाईलाइटेड था. फ्लिपकार्ट को लिया है वॉलमार्ट ने, इसके बहुत सारे शेयर्स खरीद लिए हैं. एंड समर्थ इज बेसिकली इनिशिएटिव ऑफ फ्लिपकार्ट ओन्ड बाय वॉलमार्ट. क्यों, इसके अंदर दे ब्रिंग इंडियन आर्टिसंस वीवर्स एंड हैंडीक्राफ्ट प्रोड्यूसर्स ऑन टू ई कॉमर्स. ठीक है, तो बेसिकली इनको टेक्नोलॉजी सिखाई जा रही है, जो कि इंडिया के आर्टिसंस हैं, वीवर्स हैं, हैंडीक्राफ्ट प्रोड्यूसर्स हैं उनको. तो दिस समर्थ इनिशिएटिव इज़ वेरी इंपॉर्टेंट. नेक्स्ट, नेक्स्ट इज ITBP. ITBP स्टैंड फॉर इंडो टिबेटियन बॉर्डर पुलिस. ठीक है, ये एज अ डिफेंस एस्पायरेंट हमें मिलिट्री और पैरामिलिट्री फोर्सेस के बारे में बहुत अच्छे से पता होना चाहिए. यहाँ पे न्यूज़ है कि ITBP बिकेम द फर्स्ट, नो दिस गॉट चेंज, बिकेम द फर्स्ट CAPF, दैट इज सेंट्रल आर्म्ड पुलिस फोर्स, टू हैव सप्लाईज फॉर खादी एंड विलेज कमीशन. ठीक है, इसको KVIC भी बोला जाता है, बेसिकली खादी कमीशन है ये. तो उनकी सप्लाईज यूज़ करने वाला, सप्लाईज करने वाला CAPF की फर्स्ट फोर्स है ITBP. ठीक है, इसी के साथ हमें थोड़ी सी नॉलेज होनी चाहिए. ऑल दो आई हैव ऑलरेडी टॉट यू गाइज इन मेनी ऑफ द वीडियोज़ अबाउट पैरामिलिट्री एंड CSF, तो CSF की पर्टिकुलरली बात करें तो यहाँ पे फोर्सेज आ जाएंगी CISF, CRPF, BSF, ITBP एंड SSB. इसको अभी मैं एलोंगेट करके आपको नहीं बताऊंगी, क्योंकि हम थोड़ा सा डिस्ट्रैक्ट हो जाएंगे वीडियो से. आप चाहो तो मैं इसके लिए अलग से वीडियो आपको बना के दे सकती हूँ. ठीक है, ओके, अभी कमिंग बैक टू द पॉइंट. नेक्स्ट इज प्रेम भाटिया अवार्ड. प्रेम भाटिया अवार्ड किसके लिए दिया जाता है, दैट इज इम्पॉर्टेंट. फर्स्ट, इट इज़ गिवन फॉर जर्नलिज्म. ठीक है, ये जर्नलिज्म के लिए दिया जाता है. इस बार ये मिला है दीपांकर घोष साहब को एंड पारी.
वॉट इज परी? परी इज एनजीओ, ठीक है, इट इज नॉन प्रॉफिट ऑर्गेनाइजेशन. इन दोनों ने मिलके प्रेम भाटिया अवार्ड जीता है फॉर आउटस्टैंडिंग जर्नलिज्म. एंड सेकेंड चीज इज फॉर्मूला वन ब्रिटिश ग्रां प्री, दिस इज प्रोनाउंस्ड एज ग्रां प्री 2020. ये जीता है लेविस हैमिल्टन ने. और लेविस हैमिल्टन क्या ड्राइव करते हैं, दिस इज बेसिकली क्वेश्चन ऑफ एफ कैट. ओके, एफ कैट में ऐसे क्वेश्चन पूछे जाते हैं. सो ये करंट अफेयर्स आप एफ कैट के लिए भी यूज कर सकते हो. लेविस हैमिल्टन इज बेसिकली मर्सिडीज ड्राइवर, ठीक है, जिन्होंने इस साल फॉर्मूला वन ब्रिटिश ग्रां प्री जीता है. ओके, उसके बाद दिस इज वेरी वेरी इंपॉर्टेंट स्पेशली फॉर अस लाइक डिफेंस एस्पायरेंट्स. हैमर, हैमर इज वॉट? हैमर स्टैंड्स फॉर हाईली एजाइल मॉड्यूलर म्यूनिशन एक्सटेंडेड रेंज. ये हमें एसएसबी में भी बहुत काम आ सकता है. जो फोर्सेस को, जो ऑर्गेनाइजेशन को हम ड्रीम करते हैं, जो फोर्सेस को हम एस्पायर करते हैं, हमें एटलीस्ट उनके बारे में पता होना चाहिए. तो ये एसएसबी पॉइंट ऑफ व्यू से भी बहुत इंपॉर्टेंट है, स्पेशली फॉर द स्टूडेंट्स हु इज एस्पायरिंग टू बिकम फाइटर पायलट्स और टू बी ऑफिसर्स इन इंडियन एयरफोर्स, ठीक है. तो हैमर स्टैंड्स फॉर हाईली एजाइल मॉड्यूलर म्यूनिशन एक्सटेंडेड रेंज. वॉट इज दिस? दिस इज बेसिकली मीडियम रेंज एयर टू ग्राउंड वेपन, ठीक है. This is accompanied by Rafale from France. Rafale अभी अभी आए हैं फ्रांस से कुछ, तो हैमर विल बी accompanying. यहाँ पे आप देख पा रहे हो, दीज आर हैमर बॉम्ब्स, ठीक है, दीज आर हैमर बॉम्ब्स जो कि Rafale के साथ रहते हैं. दिस इज वेरी इंपॉर्टेंट पीस ऑफ इंफॉर्मेशन फॉर एस एस बी एज वेल. ओके, सो अब हम देखेंगे नेक्स्ट विद्यार्थी विज्ञान मंथन 2020. This initiative is basically started off by, launched by Ministry of Health and Family Welfare. ठीक है, इसका objective क्या है? सबसे पहले देखो, ऐसा कोई होता है ना चीज़, तो इसका full form important होता है. Full form तो first important हो गया. Second चीज़ क्या important होगी? Launched by, किसने launch किया है. Third चीज़ क्या important होगी कि उसकी aim क्या है. Aim से आपके बहुत सारे statements बन सकते हैं. तो अगर आप किसी भी इनिशिएटिव को, किसी भी स्कीम को पढ़ रहे हो, तो ये तीन चीज़ आप ब्रैकेट में रख लीजिएगा. इसको ज़रूर पढ़ना है, क्वेश्चन यहीं से आते हैं. ओके, तो इसका कोई फुल फॉर्म तो है नहीं, ये तो डायरेक्ट स्टेटमेंट है, विद्यार्थी विज्ञान मंथन, तो इसको क्रॉस. सेकेंड क्या है? लॉन्च्ड बाय मिनिस्ट्री ऑफ हेल्थ एंड फैमिली वेलफेयर. एंड थर्ड इज वॉट? टू पॉपुलराइज साइंस अमॉन्ग द स्टूडेंट्स ऑफ क्लास 6 to 10. दिस 6 to 10, जब भी कोई टाइम पीरियड या कोई पीस ऑफ इंफॉर्मेशन ऐसे दी होती है, दिस इज वेरी इंपॉर्टेंट. CDS, वॉट CDS डूअर्स कि इसको चेंज कर देंगे, 6 to 12 कर देंगे, या तो 9 to 12 कर देंगे, 9 to 10 कर देंगे, बट वी हैव टू बी प्रेटी श्योर कि ये कौन से ब्रैकेट के अंदर ये किया गया है. दिस इज बेसिकली टू हंट द ब्राइट एंड टैलेंटेड स्टूडेंट्स हु आर इंटरेस्टेड इन साइंस. ओके ओके, तो दीज क्वेश्चंस आर बीइंग आस्क्ड इन CDS. तो अभी करंट अफेयर्स में तो आई एम टेलिंग यू ओपनली कि कैसे हुआ जाता है, कैसे पढ़ाई करते हैं, व्हाट शुड बी द स्ट्रेटजी फॉर रीडिंग करंट अफेयर्स. बट इफ यू वांट टू अवेल ऑल द स्ट्रेटजीज, ऑल द मटेरियल्स, वेरी कंसाइज मटीरियल फॉर CDS एग्जाम, यू कैन गो टू आर ऐप, यू कैन चेक आउट आर ऐप, जहाँ पे आपको डिटेल वीडियोस मिल जाएंगे, लाइव प्लस रिकॉर्डेड. रिकॉर्डेड ज़्यादा होंगे, लाइव वुड बी अ डाउट सेशन. वीडियो कॉल हम हर वीक में एक बार रखते हैं. यू विल गेट PDFs, यू विल गेट टॉपिक वाइज क्विजेस, मॉक टेस्ट. बेसिकली क्वेश्चन बैंक्स आर वेरी इंपॉर्टेंट. जब आप एक चीज़ को पढ़ते हो, उसके क्वेश्चन सॉल्व करना इज़ वेरी इंपॉर्टेंट, ठीक है. पढ़ाई तो कहीं से भी हो सकती है. यू विल गेट वीकली फीडबैक कॉल एज मैंशन बाई मी सम टाइम अगो. फिर रिविजन क्लासेस आपको मिलते हैं. रिविजन क्लासेस इज एविडेंट, आप सब कमेंट बिलो करके करना कि जिन लोगों ने रिविजन क्लासेस अटेंड की थी, हाउ हेल्पफुल इट वाज फॉर CDS 2 2020 एग्जाम. तो रिविजन क्लासेस तो ऑफ कोर्स लगेंगी आपकी. एंड यू विल गेट एंट्री टू ऑल चैट ग्रुप्स, जहां पे आपकी एक पूरी डिफेंस कम्युनिटी बन जाएंगी. आप कंपटीशन को कंपेयर कर सकते हो वहाँ पे, वेयर इट स्टैंड्स, ठीक है. ये तो सिर्फ CDS की बात हो गई. इफ़ यू आर एलिजिबल फॉर एफ कैट एज वेल, तो आप इस कॉम्बिनेशन कोर्स को ले सकते हो, ठीक है. अगर सिर्फ आप एफ कैट एस्पायरेंट हैं, तो आप सिर्फ इस कोर्स को भी ले सकते हो, ठीक है. यू कैन चेक आउट दीज 3 प्रीमियम लेवल कोर्सेज ऑन आर ऐप, ठीक है. अगेन गेटिंग बैक टू वॉट वी वर एट, बनास डेयरी. बनास डेयरी मेड कंट्रीज फर्स्ट
सीएनजी पंप इन विच गोबर गैस इज बीइंग प्रोड्यूस्ड. ठीक है, बनास डेयरी इज बेसिकली गुजरात बेस्ड डेयरी. ठीक है, गुजरात बेस्ड दिस इज इनिशिएटिव जो कि एशियाज फर्स्ट भी है. इन्होंने फर्स्ट सीएनजी पंप बनाया जिसमें गोबर गैस की सिंथेसिस होगी. ठीक है, गोबर गैस की. अब देखो क्वेश्चन कैसे आ सकता है, जो मैं हमेशा कहती हूँ करंट अफेयर्स से स्ट्रैटेजी के रिलेट करना है, आपको गोबर गैस की कंपोजिशन पूछ दी जाएगी. ठीक है, कौन कौन से गैसेस होते हैं, कौन से मटेरियल्स होते हैं, दिस वुड बी द क्वेश्चन ऑफ साइंस. आपको ऐसा लगेगा ये साइंस का क्वेश्चन है, बट मैंने जैसे यहाँ पे बता दिया कि ये क्वेश्चन आ सकता है करंट अफेयर से रिलेट करके, तो आपको ये चीज़ गूगल करनी है. ये आपका होमवर्क है कि गोबर गैस का कंपोजिशन क्या है. वी ऑलवेज प्रमोट सेल्फ स्टडी, तो मैं आपको जो बताती जाऊंगी तो हैव दैट गाइडलाइंस, आपको बहुत हेल्प मिलेगी उस चीज़ में. ओके, नेक्स्ट न्यूज इज बिहार चीफ मिनिस्टर नीतीश कुमार हैज रिलीज्ड अ बुक टाइटल सियासत में सदस्यता. ठीक है, ये बुक्स आर वेरी वेरी इंपॉर्टेंट. ठीक है, बुक्स एंड ऑथर्स बेसिकली ज्यादातर पूछे जाते हैं एफकैट में. ठीक है, एक क्वेश्चन तो होता ही है बुक्स एंड ऑथर्स का. ये बुक लिखी है बाय बिहार असेंबली स्पीकर विजय कुमार चौधरी ने. ठीक है, विजय कुमार चौधरी ने ये बुक किताब लिखी है और नीतीश कुमार ने इन्हें रिलीज की है. नीतीश कुमार वॉज बिहार चीफ मिनिस्टर. ठीक है, सियासत में सदस्यता, दिस इज द एफकैट टाइप ऑफ क्वेश्चन. ठीक है, देखो कोई भी, ये सारे डिफेंस एग्जाम्स ही हैं सीडीएस एंड एफकैट, लेकिन दोनों का ट्रेंड अलग होता है. दोनों के पेपर पेपर के भी क्वेश्चंस जो होते हैं ना वो अलग टाइप के पूछे जाते हैं. तो आप इसको इसकी ट्रेंड को समझना इज वेरी इंपॉर्टेंट. नेक्स्ट, यूएस एयरफोर्स हैज लॉन्च्ड टेस्ट फॉर आईसीबीएम. ICBM is what? Intercontinental Ballistic Missile. ठीक है, this is the by the name of LGM-30G. Minuteman 3. This is the third version of this ICBM. This is very important. इसका test launch हुआ था near California. ठीक है, near California. And this is very very important. आपको ये नाम पूछा जा सकता है SSB के अंदर भी. This is very important piece of information for SSB. Okay. Now this is one of my favorite slides. Vishesh Bhriguvanshi. This is Vishesh Bhriguvanshi. ये खेलते हैं basketball. ये खेलते हैं basketball and he is the youngest team captain of basketball. He is the youngest team captain. इन पे book लिखी गई है Vishesh Code to Win. Again very important for AFCAT. CDS में भी ऐसे क्वेश्चन पूछे जाते हैं, बट एफकैट में तो फॉर श्योर ऐसे क्वेश्चन पूछे जाते हैं. ये बुक किसने लिखी है? लिखी है निरुपमा यादव जी ने. निरुपमा यादव इज आल्सो रिलेटेड टू स्पोर्ट्स ओनली. ठीक है, फिर इन्होंने अपनी लिटरेचर पार्ट में अपना करियर सेट किया एंड ही शी रोट अ बुक ऑन विशेष, विच इज नोन एज विशेष कोड टू विन. He is Vishesh Bhriguvanshi. ठीक है, he is the youngest basketball player. All right. Next is Life Peerage. Life Peerage is awarded to who? This is awarded to Ian Botham. तो ये आपको person in news में भी पूछा जा सकता है. ठीक है, person in news में भी पूछा जा सकता है कि Ian Botham is related to which game? Again, very important for AFCAT. ठीक है, ये पूछा जा सकता है Ian Botham. Is from cricket. Okay. अभी FCAT के बारे में मैंने कुछ चीज़ें आपको बताई. तो FCAT has different set of paper. CDS has different set of paper. ठीक है, दोनों की preparation बहुत अलग होती है. So we have also made a course on FCAT जिसमें आपके सारे subjects cover हो जाएंगे. You will get live and recorded videos. FCAT GK book जो Defence Mania ने ही launch की है. Sahil sir would be taking maths and reasoning. I'll be taking current affairs and GK. आपको वहीं पे subject wise mock मिल जाएंगे, personal guidance मिल जाएगी and of course weekly video call मिल जाएगा. You can check out this also. आपको link यहाँ पे सारे मिल जाएंगे, I button पे आप click करके देख सकते हो. So this is it for our today's session. आपको जो भी doubt हो exam से related, you can ping me up on Defence Mania app. इसको आप download कर सकते हो Google Play Store से. ठीक है, इसको Google Play Store से आप download करोगे तो you will be getting a chat option जहाँ पे I'll be replying to you guys. कोई भी doubt हो तो आप यहाँ पे ping कर सकते हो. And yes, do not forget to get connected to us. आप मुझसे Twitter पे connect हो सकते हो, साहिल सर से. You
you can get connected on Instagram. So this is it for today's video. Hope you liked it. I'll see you guys in next series. Thank you and goodbye.